वेलकम फ्रेंड्स, होप यू आर वेल। फ्रेंड्स, सीबीएसई वर्ड्स के 2 रूल्स होते हैं। पहले हम जानेंगे वो 2 रूल्स क्या है, फिर हम देखेंगे किस वजह से बच्चों को ये रूल्स पढ़ाने से वो जल्दी सीख पाएंगे और कभी ना भूलेंगे। और मेरे साथ रहेगा टॉम। हेलो। रूल नंबर 1, कॉन्सोनेंट, वावेल, कॉन्सोनेंट के बाद जब भी ई रहेगा हम इस ई को प्रोनाउंस नहीं करेंगे, मतलब ई का कोई भी साउंड हम नहीं पढ़ेंगे। इसे मैजिकल ई भी बोलते हैं और साइलेंट ई भी बोला जाता है। रूल नंबर 2, इस ई से पहले जो वावेल है, इस वावेल को हम लॉन्ग साउंड, इस वावेल का जो लॉन्ग साउंड है उसको हम पढ़ेंगे। जैसे कि बी ए टी बैट पढ़ते हैं, एम ए टी मैट पढ़ते हैं। यहाँ पर ए का साउंड हम शॉर्ट साउंड पढ़ते हैं। पहले हम देखेंगे लॉन्ग साउंड क्या है। ए, ई, आई, ओ, यू, ये 5 वावेल्स के लॉन्ग साउंड है, उनके नेम, मतलब ए का लॉन्ग साउंड ए, ई का लॉन्ग साउंड ई, आई का लॉन्ग साउंड आई, ओ का लॉन्ग साउंड ओ, यू का लॉन्ग साउंड यू। आज हम कुछ वर्ड्स देखेंगे जो कि आई का लॉन्ग साउंड को लेकर है। टॉम देखो, यहाँ पर सी बी सी ई, यहाँ पर कॉन्सोनेंट, वावेल, कॉन्सोनेंट, और यह कौन है? ई। पता है कौन ई है? पता है? मैजिशियन ई है। ये क्या करता है? मैजिक। मैजिक। कैसे मैजिक करता है वो पता है? वो अपना मुंह बंद रखता है, कोई बात नहीं करता। क्या करता है? अपना मुंह बंद कर दो। तुम ई हो, तुम बात करोगे? नहीं, तुम बात नहीं करोगे। और ये क्या करता है पता? वो मैजिक करता है और इस वावेल को बोलता है तुम अपना नाम बोलो, तुम अपना नाम बोलो। राइट, तुम अपना नाम बोलो। जैसे कि बी, एक इसका साउंड क्या है? ये कौन है? आई। आई, के, के, ई, ई, और ए ई क्या बोल रहा है आई को? तुम अपना नाम बोलो। तो भी क्या हुआ? ब, आई, क्या? बाई। सबको अपना बाइक दिखा दो। अब देखो यहाँ पर क्या है? एच। एच। मैं लिखूंगी फिर तुम पढ़ के मुझे बोलना। एक कौन है? मैजिकल ई। ये क्या करेगा? ये कोई भी बात नहीं करेगा। और ये क्या बोलेगा? ई को, इस भाग को क्या बोलेगा? अपना नाम बोलो। तो फिर क्या हुआ? ह। आई का हाइट। वेरी गुड। यहाँ पर देखो टॉम, क्या हुआ? स्ट, आ के ई, अब क्या होगा बोलो? स्ट्रॉ, आई का ट्राई। अब देखो टॉम, टी आई एम ई, कैसे पढ़ोगे? टी से यहाँ पर ई है तो ई क्या कर रहा है? मैजिक कर रहा है। आब्राकाडाब्रा। देखा हो तो मैजिक कैसे कर रहा है? ई गिली गिली छू। और आई को क्या बोलने के लिए बोल रहा है? आई। उसका आई उसका क्या है? नाम है या फिर वो साउंड है? नाम। हाँ, तो नाम ही है उसका लॉन्ग साउंड। क्या साउंड? लॉन्ग साउंड। टॉ आई। टाई। हम यहाँ यू को, ई को हम प्रोनाउंस कर रहे हैं? नहीं, पर लिख रहे हैं। राइट, पर लिख रहे हैं। ल, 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 आई। राइट, चलो। पी, प, र, आई, म, र, आई, प्राइम। ऐसे श, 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 आई, शाइन। डी आई सी ई, यहाँ पर क्या है? और ई क्या बोल रहा है? आई को बोलने के लिए अपना नाम बोलो। तो आई का नाम क्या है? तो क्या हुआ? ड आई
अब पढ़ो। फ आई five. ch क्या पढ़ेंगे? च। Chive. ई को हम प्रोनाउंस नहीं करेंगे। और ई क्या बोलेगा? उसके पहले वाला भावेल को अपना नाम बोलो। राइट। तुम्हारा गाड़ी दिखाओ, सबको गाड़ी दिखाओ ना। गाड़ी चलाओ चलाओ। वेरी गुड। चलो रखो गाड़ी, नीचे रख दो, गाड़ी नीचे रख दो। डी आर क्या हुआ? अब क्या लिखी बोलो? चलो अपना गाड़ी चलाओ, ड्राइव करो, सबको दिखाओ यहाँ पर। हाइव किसका घर है पता है? बी के घर को हाइव बोलते हैं। L I F E क्या हुआ? यहाँ पर ई को हम प्रोनाउंस कर रहे हैं नहीं, और ई क्या कर रहा है? मैजिक। मैजिक कर रहे, क्या बोल रहा है? आई को क्या बोलने के लिए बोल रहा है? अपना नाम बोलो। और आई का नाम क्या है? इसका नाम क्या है? हाँ ठीक। और आई का लॉन्ग साउंड क्या है? तो वर्ड क्या हुआ? ल आई। यहाँ पर क्या है? के है और एन है, पर हम इस के को नहीं पढ़ेंगे। के यहाँ पर साइलेंट है, ठीक है। इस के को हम नहीं पढ़ेंगे, हम क्या पढ़ेंगे? न से पढ़ेंगे। ओके, यहाँ पर के साइलेंट है, इसको पढ़ेंगे न आई नाइफ। यहाँ पर ई भी क्या है? ई भी ये की तरह साइलेंट है, क्या है? और यहाँ पर आई को हम कैसे पढ़ेंगे? नाइफ का मतलब पता है? इससे तुम केक काटते हो, उसको बोलते हैं नाइफ। बच्चों को नाइफ पकड़ना चाहिए, बच्चों को नाइफ से खेलना चाहिए। बोलो तो सबको यस या नो? TIDE क्या होगा? लाउडली बोलो। WIDE क्या हुआ? वाई। GL क्या हुआ? क्या है? काइट वर्ड में मैजिक करती है, देखोगे? यहाँ पर क्या होगा? क्या हुआ? राइट। BITE। तो देखो यहाँ पर, देखो तुम्हें तो पता है मैजिक की क्या काम करता है। तुम पहले इसका वर्ड बोलना है, फिर तुमको बोलना है कि यहाँ पर मैजिकल ई है क्या नहीं, फिर तुमको वर्ड लिखना है, बड़ा बड़ा करके बोलो, लिखो। ओके, किसका पिक्चर है? काइट वर्ड में मैजिक ई है। ये क्या है? यहाँ पर मैजिक ई है, कहाँ पर है? लास्ट में या फास्ट में? लास्ट में। तुम लिखो, जो बड़ा बड़ा करके लिखो, जोर से बोलो क्या लिख रहे हो, और लिखो और बोलो। देखो किसका पिक्चर है, देखो। बाइक। देखो B I K
वर्ड्स बोलूंगी, तुम उसका स्पेलिंग बोलना और उस वर्ड में कहाँ पर मैजिकल ई है इस कार्ड्स को उठा के वहां पर दिखाना, ठीक है। बाइक, BIKE बाइक। टाइम, TIME टाइम। प्राइम, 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 PRIME प्राइम। राइट, वेरी गुड। फाइन, फाइन, फाइन FINE फाइन। वेरी गुड। नाइन, NINE नाइन। वेरी गुड। फाइव, FI फाइव बोलो। FIFE फाइव। लाइफ, LIFE लाइफ। हाइट, हाइट, 8 IDE। फ्रेंड्स, इस वजह से बच्चों को मैजिकल ई के बारे में और साइलेंट ई क्या है, उसका जो रोल है, और इसके साथ साथ भावेल की लॉन्ग साउंड, शॉर्ट साउंड है, उसको अच्छे से बच्चों को समझाइए और इस तरह से खेल कर विथ फन उनको समझाइए, विथ पिक्चर उनको पढ़ाइए। इसके साथ साथ आप ख्याल रखिए कि बच्चों को राइमिंग वर्ड बहुत ही पसंद है और राइमिंग वर्ड बहुत इजी एक वे है जिस वजह से आप बच्चों को जल्दी सिखा पाएंगे। इसलिए मैं बहुत सारा सेम टाइप का वर्ड, मतलब राइमिंग वर्ड्स में ली थी, जैसे बाइक, हाइक, लाइक। इस तरह से वर्ड को एक साथ कलेक्ट करके उनको पढ़ाइए और इस सारे लिस्ट आपको इस वीडियो के एंड में मिल जाएगा। आप चाहे तो स्क्रीनशॉट ले सकते हैं या इंस्टाग्राम में मुझे फॉलो कर सकते हैं। फ्रेंड्स, आई होप कि आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगी। देन अगर आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगी तो एक लाइक जरूर दीजिए, शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ। अगर आपने मेरी चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू फॉर वॉचिंग। फिर मिलते हैं मैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।